दोस्तों, जब भी आप ट्रेन से लंबी दूरी सफर करते हैं तो आपको ट्रेन में काफी घंटे बिताना पड़ता है, लेकिन क्या आपको पता है कि जो इस ट्रेन को चला रहा है उस ट्रेन ड्राइवर की ड्यूटी कितने घंटे की होती है? क्या वही ट्रेन ड्राइवर ट्रेन को शुरू से लास्ट तक चलाता है और अगले दिन उसी ट्रेन ड्राइवर वापस ट्रेन को लाता है? तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, दिन रात की ड्यूटी करने वाले ट्रेन ड्राइवर की ड्यूटी फिक्स नहीं होती। उन्हें 14 दिनों में 104 घंटे की ड्यूटी पूरा करना होता है, जिनमें 2 दिन का रेस्ट भी मिलता है। और जो भी ट्रेन ड्राइवर उस ट्रेन को लेकर जाता है वो करीबन 8 से 9 घंटे उस ट्रेन को चलाता है, फिर उसके बाद उधर से दूसरी ट्रेन को लेकर वापस आता है। क्या यह जानकारी आपको पहले से मालूम था?